ये है हैमर हेड वर्म जिसने हमारे इकोसिस्टम की बचा डाली। इसके मासूम चिकने शरीर पे मत जाना, इसे देखते ही मार डालो, क्योंकि साइंटिस्ट का कहना है क्योंकि ये हमारे प्यारे मासूम वर्म को बड़े ही मज़े से खा जाते हैं, जो हमारे फसलों को ग्रो करने में मदद करते हैं। मगर हमें किसी भी बेगुनाह मासूम जानवर को नहीं मारना चाहिए। हमें इसे सर से अलग कर देना चाहिए, जो बिल्कुल गलत है, क्योंकि इसे काटने पर 1 से 2, 2 से 3 हो जाते हैं। तो हमें करना क्या चाहिए? इसे मस्त तेल में फ्राई करके चैना को दे देना चाहिए, जो इसे मस्त खाएंगे और ये जहरीला होता है। ऐसे वीडियोस के लिए लाइक और सब्सक्राइब